हमको रोक के पूछ रहा आप कौन है? बोला रे तेरी माँ का चश्मा खाली उतारे ना। एक मिनट फोन आ रहा। हेलो। हाँ भैया, कल जो मारपीट वाला मैटर हुआ ना भैया, उसके कारण पुलिस हम लोग को पकड़ के ले जा रहा। गार्जियन का नंबर मांगा, आपका नंबर दे दिए भैया। बस बस हमारा नंबर दे दिया, मतलब काम वहीं बन गया। अब एक बार काम कर, मस्त आराम से चिल्ड पानी का बोतल खरीद, इत्मीनान से बैठ पी, हमारे 5 बड़े। भैया को टेलीनॉर का नया नंबर दिए तो जल्दी से। भैया ये कलकत्ता का टिकट दिए तो।